भारत के थाने शहर में माजिवड़ा जंक्शन दुनिया के सबसे व्यस्त जंक्शन में से एक है। जहाँ की थाने मेन सिटी, मुंबई, कल्याण डोंबिवली, भिवंडी और यहाँ तक कि JNPT से भी रोड ट्रैफिक इंटीग्रेट होता है, जिससे थाने रेलवे स्टेशन और घोड़बंदर की ओर शहर का कम्यूट आम लोगों के लिए सबसे डिफिकल्ट टास्क बन जाता है। हमारे मन में सवाल उठता है कि क्या अथॉरिटीज के पास इन रोड्स पर प्रेशर कम करने का कोई सॉल्यूशन है? आंसर इज यस। लेकिन फिर भी एक सवाल उठता है, कैसे? मैं सलील चौहान आपका स्वागत करता हूँ हमारे नए वीडियो में। अगर आपने हमारे चैनल TVB ट्रैवलर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए। अथॉरिटीज़ के पास कई समाधान हैं जो कि पहले से ही ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे मुंबई मेट्रो लाइन 4 के बारे में, जिसे कि ग्रीन लाइन भी कहा जाता है, जो कि थाने के गायमुख से शुरू होकर मुंबई के वडाला एरिया में आके समाप्त होती है। आज के वीडियो में हम मुंबई मेट्रो के थाने सेक्शन का सिविल वर्क देखेंगे। दोस्तों, मैं अभी मुंबई MMR के मुलुंड चेक नाका पे हूँ, जो कि LBS मार्ग पे स्थित है और यहीं से थाने सिटी शुरू होती है और यहीं से मैं अपना मुंबई मेट्रो लाइन 4 का कंस्ट्रक्शन अपडेट इन थाने सिटी में कवर करने वाला हूँ।